हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है साउंड्स ऑफ आर विथ वॉवेल्स। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि साउंड ऑफ आर विथ अदर कॉन्सोनेंट्स। आज मैं आपको बताऊंगी साउंड ऑफ आर मतलब कॉन्सोनेंट का साउंड विथ वॉवेल्स। लेकिन यहाँ पे जो हम साउंड बताते हैं इसमें कॉन्सोनेंट और वॉवेल्स दोनों आर से पहले होने चाहिए। बाद वाले का साउंड अलग हो जाता है और पहले वाले का साउंड अलग हो जाता है। लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले हम देखते हैं ए आर का साउंड। जैसे कि ए का साउंड होता है ए और आर का र, तो होना चाहिए इसका एर, लेकिन इसका साउंड होता है आर। जैसे ब आर बार, फ आर फार, क आर कार, व आर वार, ज आर जार, स्टार। नेक्स्ट है हमारा ई आर का साउंड। ई आर का साउंड अर होता है। जैसे हर, वर्ब, हर्ड, टर्म। नेक्स्ट है हमारा हर्ड, टर्म, गिवर, हर्ब। नेक्स्ट है हमारा आई आर का साउंड। आई का साउंड होता है ई, आर का र। एर होना चाहिए लेकिन इसका साउंड भी अर ही होता है। देखिए बर्थ, डर्ट, सर, स्कर्ट, फर्स्ट एंड गर्ल। ओ आर के दो साउंड होते हैं, एक अर होता है एक और होता है। अभी मैं आपको अर के वर्ड्स बताती हूँ। जैसे डॉक्टर, सेंसर, एंकर, वर्क एंड डोनर। नेक्स्ट है हमारा यू आर का साउंड। यू का साउंड अ होता है और आर का साउंड र, तो इसका साउंड भी अर ही रहेगा। जैसे कि बर्न, ब्लड, कर्ड, टर्न, सर्फ एंड नर्स। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ओ आर के दो साउंड होते हैं, एक होता है अर, एक होता है और। देखिए स्वॉर्ड, हॉर्न, बॉर्न, फॉट, स्पॉट, फॉक, टॉर्च, ग्लोरी, कॉर्न, शॉट, नॉर्थ एंड ऑर्गन। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।